हेलो गाइस, मैंने मंगाया है एक प्रोडक्ट अमेज़ॉन से। ये है वो प्रोडक्ट और ये है एक नेबुलाइज़र, डॉक्टर ट्रस्ट का नेबुलाइज़र, जो मैं आज मुझे इसकी डिलीवरी रिसीव हुई है। तो आइए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं कि इसके अंदर में कैसा प्रोडक्ट मिलता है। आप देख रहे हैं कि ये भी तो बिल्कुल पैक है, मैंने इसको भी कहीं से भी खोला नहीं है। और ये हमारा नेबुलाइजर मशीन दिखने लगी है। तो ये है इसका फर्स्ट लुक, डॉक्टर ट्रस्ट का नेबुलाइजर 8 ml कैपेसिटी में, जो हमने अमेज़ॉन से मंगाया है। आइए इसे खोल के देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। सबसे पहले निकला है एक पेपर और ये है इसका 6 month एक्सटेंडेड वारंटी बाय डॉक्टर ट्रस्ट रजिस्ट्रेशन एक्टिवेशन। ये एडिशनल वारंटी देते हैं डॉक्टर ट्रस्ट वाले, अगर आप इसको 15 दिन का रजिस्टर करवा देते हैं। और ये हमें एक मिला है थर्मामीटर, जो कि इसके साथ फ्री आया है। ये है इसके अटैचमेंट, 8 ml कैपेसिटी का ये माउथ पंप और ये फेस मास्क। दो इसमें दो हैं, आप देख सकते हैं, एक अडल्ट एक चाइल्ड के लिए। इस मशीन में आप ये देख रहे हैं, इसमें एयर फ्लो एडजस्टमेंट है, जिससे आपकी एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितने फ्लो पर मशीन को यूज करना है। Here comes the main unit. गाइड बुक, इसको मैं बाद में पढ़ूंगी जरूर। और आइए पहले देखते हैं इसकी मेन यूनिट। ये काफ़ी हैवी है, तो इसका मतलब इसके अंदर जो मशीन भी इन्होंने पार्ट्स वगैरह यूज़ करे हैं वो अच्छी क्वालिटी के होंगे। ये इसका ऑन ऑफ का स्विच, यहाँ से हमारी ये अटैचमेंट्स अटैच होंगी। ये एक नॉब, पता नहीं किस लिए। ये नीचे ग्रिप दिए हुए हैं ताकि आपकी मशीन जब आप इसे ऑन मोड पर रखते हैं तो इधर उधर ना जाए, वैसे भी कहीं नहीं जाती है। अच्छा, एक चीज़ जो आज हम देखेंगे वो इसके अंदर के पार्ट्स में कुछ दिखाई दे रहे हैं। अभी हम जो देखना चाहेंगे वो लोग ये जानना चाहते हैं कि हमारा नेबुलाइजर जो है कई बार काफ़ी नॉइस करते हैं, तो जिसकी वजह से कई बार डिस्टर्बेंस होता है। जब आप रात में नेबुलाइज कर रहे होते हैं या बच्चों को आप सोते हुए नेबुलाइज कर रहे होते हैं, तो बच्चे उठ जाते हैं अक्सर नॉइस की वजह से। तो ये मैंने इसलिए मंगाया था क्योंकि इसमें ये फीचर मुझे दिखाया गया था, लो नॉइस ऑपरेशन। इसमें लो नॉइस ऑपरेशन है, ठीक है, और 5 एयर फिल्टर्स एंड ऑल दैट। तो अभी हम इसको चला के देखेंगे कि इसकी आवाज़ एक्चुअल में कितनी है। वायर की लेंथ भी इसकी ठीक है, मतलब आप थोड़ी दूर से भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो पूरा 1 फीट का ही वायर दे देते हैं कई मशीन्स में। इसको भी एक बार अनबॉक्स करके देख ही लेते हैं कि इनके पाइप्स की लेंथ कितनी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ इसकी सारी अटैचमेंट्स लगा दी हैं। मैं एडल्ट मास्क पहले यूज़ करूँगी क्योंकि मैं अपने लिए पहले आपको यूज़ करके दिखाती हूँ कि कितनी नॉइज़ करता है। इसके साथ आया है ये एक चाइल्ड मास्क और एक ये माउथ पीस। तो अभी हम इसको ऑन करते हैं, ठीक है। इसमें जो है ये
दवाई पड़ती है एस्थलीन। ये 2.5 ml का एक कैप्सूल 5 रुपये का है, अराउंड 5 रुपये, 2 रुपये, 4 रुपये 80 पैसे के आसपास, तो ये 5 रुपये का मान के चलिए। इसको आप जरा सा ट्विस्ट करेंगे तो ये खुल जाएगा। और ये अगर आप पूरा यूज़ ना करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी होती है, तो आप इसको ऐसे कैप में लगा के रख भी सकते हैं, आधा सुबह आधा शाम यूज़ करने के लिए। अब आपको इसे इसमें डालना है, तो इसको डालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, या तो आप इसी जगह का जो एयर फ्लो के लिए दी गई है इसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसे खोल भी सकते हैं। यहाँ पर आपको दवाई डालनी है, और जो भी दवाई आप डालेंगे तो उसकी कैपेसिटी कितनी है उसके लिए यहाँ पर दे रखा है 2.5 ml, 4 ml, 6 ml एंड 8 ml। ये मार्क यहाँ पर लग रहे हैं। तो अभी मैं इसमें दवाई डालती हूँ, वो आपको दिखेगी। ठीक है, आपको इसे यूज़ करते हुए सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि आप इसे सीधा रखें, जिससे कि दवाई सही से इसके अंदर यूज हो सके। मैंने ये पूरा यूज़ नहीं किया है, तो मैं इसे रख देती हूँ। इसके ऊपर कैप लगाना ना भूलें, नहीं तो आपकी सारी दवाई कहाँ उड़ जाएगी पता भी नहीं चलेगा। और ये एयर फ्लो के लिए है, आपको जिस तरह के प्रेशर की ज़रूरत हो आप उसके लिए इसको मूव करके कर सकते हैं। तो पहले मैं इसको थोड़ा ही रखती हूँ। मेरा मकसद यहाँ सिर्फ आपको इसकी नॉइज़ सुनाना है, तो मैं इसको थोड़ी देर ही आपको यूज़ करके दिखाऊंगी। यहाँ इसका स्विच ऑन बटन, लेट्स स्विच ऑन। आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। आप देखते हैं धुआं स्टार्ट हो गया। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये ज़्यादा करने पर ये देखो प्रेशर बढ़ गया है, ये प्रेशर बढ़ गया है। कम खोल देंगे तो इसकी कैपेसिटी 8 ml है। तो नॉइस ऐसा तो नहीं कह सकते कि जी ये बिल्कुल नॉइस नहीं करता है, नॉइस ज़रूर इसमें है, नॉइस ज़रूर इसमें है। और जैसे कि इसमें लिखा है लो नॉइस ऑपरेशंस, तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ऐसा नहीं लगा कि इसकी नॉइस लो है, ये और नेबुलाइजर्स की तरह ही नॉइस कर रहा है। तो नॉइस वाले फीचर को आई थिंक इसमें वो बात नहीं है जो इसमें लिखा गया है। आप चाहें तो इसका माउथ पीस यूज़ कर सकते हैं। इन अटैचमेंट्स को लगाना बहुत ही आसान है, ये देख रहे हैं आप, ये इसी में चाइल्ड वाला मास्क लग जाएगा। यहाँ पर आप इस स्ट्रैप को निकाल के इसमें लगा सकते हैं, लेकिन मेरी सलाह ये है कि बच्चों को आप मास्क से ना दें, ठीक है। अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है तो, अगर बच्चा आपका मास्क के साथ कंफर्टेबल है देन इट्स ओके, अगर नहीं है तो आप इसका यूज़ करें, इसको इसमें लगाएं। दवाई इसमें भी है तो मैं चाहूँ तो इसे और यूज़ कर सकती हूँ। इसको फिर ऐसे करके बच्चे को आप इस तरह से दूर से ही भाप दें। और हाँ, हर यूज़ के बाद अपने अटैचमेंट्स को गर्म पानी से धो के रखें, और अगर पर्सन टू पर्सन मतलब डिफरेंट पर्सन यूज़ कर रहे हैं तो इसको ज़रूर धोए।